एक बारी की बात है, एक बिल्ली होती थी मिट्टू। वो आराम से सो रही थी। अचानक उसकी जाग खुल गई और मिट्टू बहुत ही उदास और परेशान दिख रही थी। परेशान थी मिट्टू, इसलिए वो बाहर गई और बेंच पर बैठ के रोने लग गई। अचानक वो एक स्टोर के अंदर गई और खुश हो गई और हैरान भी। क्यों हुआ ऐसा? मिट्टू ने अपना फेवरेट कैट फूड देखा। वो वहीं पर ही थोड़ा सा खाने लग गई और थोड़ा सा मिट्टू अपने घर ले आई। उसके बाद मिट्टू ने अपना फेवरेट कैट फूड कॉली में डाला और अपना फेवरेट टीवी सीरियल के साथ फूड को एंजॉय करा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय।